नागपुरातून समोर आलेली एक धक्कादायक बातमी नागपूर मधील हॅप्पी स्प्रिंग्स ओयो हॉटेलमध्ये महिलांना ऑनलाईन परीक्षेच्या नावाखाली फसवून ठेवले जात असल्याचा प्रकार आहे नागपुरातील हॅपी स्प्रिंग्स ओयो हॉटेलमध्ये सत्त्याहत्तर एकवीस ब्याण्णव सत्याहत्तर सत्त्याण्णव या मोबाईल क्रमांकावरनं महिलांना ऑनलाईन ना परीक्षेच्या नावाखाली बोलावलं जात होते महिलांकडनं पेमेंट करून घेऊन त्यांच्यावर अनैतिक दबाव टाकण्यात येत होता अशी माहिती पोलिसांना मिळाली होती या माहितीची खात्री जमा होताच नागपूर पोलिसांनी संबंधित हॉटेलवर छापा टाकला आणि घटनास्थळी चार महिलांची सुटका के लिए। या एक पीडित महिलेने सांगितलंय की तिला राहुल नावाच्या इसमाने इस एका हॉटेलमध्ये ठेवले होते या प्रकरणात एक महिला साथीदारही आरोपी आहे जी हमे इन, इन्फॉर्मेशन मिली डबल सेवन टू वन नाईन और टू सेवन नाईन सेवन एट मोबाइल के इस्तेमाल करके इस सीन का जो धारक है वो मोबाइल के इस्तेमाल से लड़कियों को और महिलाओं को दूसरे राज्य से बुलाता है और उनका जो ओयो हैप्पी स्प्रिंग होटल है अचरछ टावर में वहाँ पे वो पेशा व्यवसाय के लिए उनको बुलाता है और ग्राहकों को अवेलेबल करके देता है उसी वक्त जो पेमेंट होता है वो ऑनलाइन तरीके से वो पेमेंट करवाता है ग्राहकों से और महिलाओं को भी उसी तरीके से पैसे दिए जाता है तो ये जो हमको इन्फॉर्मेशन मिली थी उसको हमने अच्छी तरीके से उसको चेक कर लिया और जब हमको उसके बारे में पूरा निश्चिंत हो गया कि ये सब सारी चीजें हैं तो अनैतिक व्यापार प्रतिबंधक कायदा की जो प्रावधान है उसके हिसाब से फिर हमने पंचों को बुलाया महिला पंचों को और पंटर को बुलाया और पूरी उसी प्रावधान के अंतर्गत पूरी कार्रवाई की वहाँ पे जाने के बाद रेड में हमको एक महिला आ, मिली जो कि पीड़ित है उसके बाद में आ, हमको उससे पूछताछ करने के बाद पता चला कि उस महिला को और अन्य महिलाओं को राहुल नाम के व्यक्ति ने यहाँ पे आ, बुलाया था नागपुर में और वहाँ अलग अलग होटल में रखा था तो जो महत्ति मिली उसके हिसाब से फिर और जो तीन महिलाएं हैं उनकी भी उनको भी हमने रेस्क्यू कर लिया तो ये टोटल चार महिलाओं को हमने रेस्क्यू किया जो होटल का मालिक है चेतन विजय चकोले और उसके यहाँ रहने वाला जो उसके यहाँ काम करने वाला युगान दुर्गे तो वहाँ पे हमको हुक्का के पॉट्स भी मिले और वहां पे हुक्का की सामग्री भी युगान ने अवेलेबल करके दी थी तो ये दो जो ओयो के होटल और वहाँ का नौकर इनको और जिनको इन महिलाओं ने लाए थे वो राहुल और उनके पार्टनर दिलीप इनको आरोपी बनाया गया है घटनास्थल से जो हमने जब्ती की है उसमें दो मोबाइल और अन्य हुक्का की और कॉन्डम वगैरह ये सामग्री जो छियासी हजार दो सौ की है वो प्राप्त की गई है ये संपूर्ण जो खबर थी ये पुलिस अमलदार अश्विन इनकी थी और इस संपूर्ण कार्रवाई में सामाजिक सुरक्षा विभाग के पुलिस अमलदार सचिन नितिन अजय प्रकाश शेषराव आरती और पूनम थी इसके अलावा एश के टीम का भी हमको इसमें सहयोग मिला है आ, ये जो चार पिडित आहे एक जो है ये भारत के मध्य भाग से है और तीन जो है ये उत्तर भाग से हॉटेलचा मालक चेतन खोले जो बोरगाव भागातील आहे त्याच्यावरही गंभीर आरोप आहे पोलिसांनी छाप्यात दोन मोबाईल फोन चारशे ते दोनशे रोख रक्कम आणि काही कागदपत्र जप्त केली आहेत या टोळीने इतर राज्यांमधन महिलांना नागपुरात बोलावून आर्थिक आणि शारीरिक शोषण केल्याची शक्यता आहे या प्रकरणात व्यापार प्रतिबंधक कायद्याअंतर्गत गुन्हा दाखल करण्यात आला असून तपास सुरू आहे या प्रकरणामुळे नागपुरातील ओयो हॉटेल्सवरील देखरेख आणि महिला सुरक्षेच्या प्रश्नांकडे पुन्हा एकदा लक्ष वेधलं गेलं आहे पोलिसांनी वेळीच केलेल्या कारवाईमुळे मोठा अनर्थही टळला आहे